हम आज बात करेंगे जेडेक्स कॉफ सिरप के बारे में। जेडेक्स सिरप के कंपनी का नाम है डॉक्टर रेड्डी। ये सिरप बच्चे या बड़े लोग दोनों यूज़ कर सकते हैं। बड़े लोगों की जैसे विंटर के वजह से ठंडा लगने से उसका सूखना खांसी हो रहा है, बजर रहे है, खांसी से सीना दर्द हो रहा है या आपकी कॉफ़ नहीं निकल रहा है, तो ऐसे समय पर आप इस सिरप को यूज़ कर सकते हो। बहुत ही बेहतरीन सिरप है, बहुत अच्छा काम करता है। इसकी डोजेस की बात करें 5 ml करके सुबह शाम लेना चाहिए। बच्चे को लेना चाहिए, डॉक्टर के बिना परमिशन में बच्चे को नहीं ये सिरप पिलाना चाहिए।